कंप्लीट 10 किलोमीटर, कुछ ही मीटर बचा हुआ है। और फन फैक्ट ये देखो, अपने साथ ही कुत्ता भाग रहा था भाई, इसका भी 10 किलोमीटर कंप्लीट हो गया और अपना भी हो गया। 1 जनवरी को भागने का टारगेट रखा था 10 किलोमीटर, आज 27 दिसंबर है, आज 28 है, आज भी कंप्लीट कर लिया, एक को भी करेंगे। Distance 10 kilometers. Duration 1 hour 4 minutes 43 seconds. Pace 6 minutes 30 seconds. ये रहा 1 घंटा 5 मिनट 10 सेकंड 10 किलोमीटर। Thank God for giving me the strength, endurance, stamina। हम दोनों ने साथ में मचा दिया तहलका।